70% ट्रैवलर्स क्यों कहते हैं कि इंडिया उन्हें सरप्राइज करता है? क्योंकि यह एक नॉन स्टॉप नेचर रिमिक्स है असल में। माउंटेन्स, ऊंचे पीक्स और बर्फीले नजारे, डेजर्ट्स, सुनहरे ड्यून्स और विशाल होराइजन, जंगल्स, घने पेड़ और छुपा वाइल्ड लाइफ। मेरे साथ बने रहिए 5 क्विक ग्लिम्सेस जिन्हें आप भूल नहीं पाएंगे। नॉर्थ, हिमालयस, सेक्रेड माउंटेन रेल्म, सिल्वर पीक्स, चमकती बर्फीली चोटियां, प्रेयर फ्लैग्स फ्लटर करते हुए हिल्स में, सनराइज, गोल्डन लाइट जो सेक्रेड लगता है। वेस्ट, थार डेजर्ट, एंडलेस सैंडस्केप, गोल्डन ड्यून्स, विंड स्वेप्ट टीले, रिजिलियंट लाइफ, लोन श्रब्स और कैमल कैरावैन्स, एंडलेस होराइजन, सुनहरी लंबी दूरियां। ईस्ट, संडारबैंस, मैनग्रोव विल्डरनेस, मैनग्रोव लैबिरिंथ्स, टैंगल्ड वाटरवेज और रूट्स, रॉयल बंगाल मिस्ट्री, टाइगर ट्रैक्स और मिस्ट। साउथ, वेस्टर्न घाट्स, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट, लश रेन फॉरेस्ट्स, घने हरित जंगल, वाटरफॉल्स, कैस्केडिंग वाटर्स और मिस्टी पूल्स। रेयर वाइल्ड लाइफ बुला रहा है। एंडेमिक स्पीशीज ग्लिम्सेस। सेंट्रल, सतपुरा और विंध्यास, एंशिएंट प्लेटोस, रोलिंग प्लेटोस, undulating landscapes or grasslands. Rivers, slow-flowing rivers cutting through terrain. Ancient forests, time-worn trees or shaded trails. ये है 5 regions, एक incredible country, India